Hello, students. How are you? Check, check, check. Are you there? Fine, sir. Hi. Hello, hello, hello. Good afternoon, sir. Good afternoon. तो वीडियो पे आ जाओ यार सब लोग. I'll give you 30 seconds. Everybody, come on video. ठीक है. तुम लोग vitamins वगैरह खा रहे हो क्या अभी? Are you taking some supplements? Yes, sir. Vitamins, zinc. You guys need to be careful. Yes, sir. Should have vitamin C, D, B, and zinc. सब लोग आ जाओ वीडियो पे आ जाओ. Oh, that's a new face. That's Jasmine. Okay. Hi. Hi. Hello, Puneet. Hello, Aditya. Hello, sir. Hi. Hello, sir. Hi. Mansi, Ryan, Aditya. Aditya Mundra, come in. Hello, Ryan Gandhi. Hello, sir. Neil Prajapati, Naitri Shah. Dhruv, Elena, Divya Khandar. यार इतना टाइम तुम लोग का वीडियो ऑन कराने में क्यों लगता है भाई? कर लो ना अपने आप वीडियो ऑन. हेलो एलिना, हेलो आदित्य मुंद्रा, हेलो मानसी राठौर. यार तुम लोग अपने एक दूसरे के ऊपर जोक बनाते हो क्या? डू यू गाइस मेक जोक्स? लोगों के नाम पे जोक बनाते हो क्या? So last year we did a lot. Ah. Everything classes, I remember. Yeah. So I normally do that. I make jokes on people's names. For example, I'm seeing Aditya Rane here, right? So if Aditya Rane was living in suburbs, what would his name be? Aditya Thane. Okay. Or kisi ka naam? और किसी के नाम पे जोक बनाओ ना. हाँ किसी के में है नहीं क्या ऐसे सेंस ऑफ ह्यूमर? मेक सम जोक. आदित्य राणे एटलीस्ट स्माइल्ड व्हेन आई मेड जोक ऑन हिम. Oh, this is like a really bad joke. If Mansi Rathi had a common cold, she'll be called. This is easy. Everybody knows it, man. What will it be? If Mansi Rathi had cold, she'll be called Khansi Rathi. I told you it's a bad one. सब लोग आ गए क्या वीडियो पे? All right. सारा जेकब के नाम पे क्या बन सकता है? Oh, I remember. But I think this is the same one that I said last time, right? If there were 12 Sarah Jacobs, she'll be called Bharat Jacob. Yeah, I remember making this joke. I think that was also a lockdown joke. Right. Raghav Tandon. If Raghav was not in India, she'll be Raghav London. Okay, people are laughing. Tough crowd, man. Tough crowd. Some people are laughing, but some people are just dead serious, like Anirban Bhatta. Anirban Bhatta is like, he's trying to laugh, but the laugh is caged. Anirban Bhatta, tumhara naam Anirban Bhatta hai ki Anirban Bhattacharya ya Bhattacharya kuch pura hai? No, sir, it's Bhatta only. Anirban Bhatta. Yes, sir. Okay. Thinking of jokes on that, but
अच्छा वाला जोक नहीं आ रहा. I think I should do this. I should ask people to come on video. और जैसे जैसे लोग वीडियो पे आते जाएंगे, I should keep making jokes. Quality of jokes can vary a lot. But, yeah. Vasudha Tiwari, have I made any joke on your name? No, sir. Never. अभी ऐसे दिमाग काम नहीं कर रहा बहुत सर. So I remember one day in the class you asked all of us to make a joke on each one of our names or our friend names and chat and message you on chat. I remember that. I think किसी ने हाँ. I think एक दिन ऐसा मूड हुआ था. Yeah sir, that happened. That's true. Neki. I think it started from Neki. Because if somebody has to ask a question to Neki, so it was Neki and Pooch. The whole situation will be called Neki or Pooch Pooch. Right. If Neki went to KBC, then the show will be called Neki or Pooch Pooch. It could be like that. Right. ठीक है. चलो physics करते हैं. तो yesterday you guys did. Ray diagrams, right? So most of the people did it correctly. A lot of you did wrong also. So hence, I asked you guys to do it again today with precision. So I should have put the arrows, everything. ठीक है चलो अभी एक बार quick revision करते हैं जो कल हमने पढ़ा उसका. Sir. Yeah. Sir, I have a doubt. Yeah. Sir, today in our school we were doing the ray diagram for convex mirror. Okay. So, sir, our teacher told that there are two ray diagrams for convex mirror, but in the book there's only one. So, which are those two ray diagrams? Sir, one is that object is on infinity, and the second one is that anywhere on the plane, on the mirror. दोनों केसेस में सेम ही तो बनेगा ना, मतलब सेम ही तरीके से बनेगा. इफ ऑब्जेक्ट इज एट इनफिनिटी उसका कहां बनेगा इमेज इन कॉन्वेक्स मिरर. सर दे विल डाइवर्ज ऑन फोकस और दे विल कन्वर्ज ऑन फोकस. तो उसके पीछे फोकस में बन रहा है तो वर्चुअल होगा, हाईली डिमिनिश्ड होगा, पॉइंट साइज फोकस पे बनेगा, इरेक्ट होगा क्योंकि कॉन्वेक्स में ऐसी इरेक्ट ही होती है. सिंपल. ठीक है चलो अभी मैं सिचुएशंस एक काम करता हूँ, मैं ड्रॉ भी नहीं करता. आई जस्ट कीप सेइंग द सिचुएशंस एंड यू गाइस हैव टू गिव मी द आंसर ऑन चैट. और जो पहले तीन नाम होंगे चैट में उनका उनको मैं एक्नॉलेज करूंगा. ओके लेट मी ओपन द चैट. ओके रेडी रेडी रेडी. ठीक है. सो सर वी हैव टू से वेयर इट्स फॉर्मड राइट. करेक्ट. सो इफ आई टेल यू वेयर द ऑब्जेक्ट इज यू हैव टू टेल मी वेयर द इमेज इज गोइंग टू बी. इफ आई टेल यू वेयर द इमेज इज यू हैव टू टेल मी वेयर द ऑब्जेक्ट इज गोइंग. And if I tell you, Surf concave mirror only, right now? तो मैं कुछ वेरिएबल हटा हटा सकता हूँ ना. फॉर एग्जाम्पल देखो क्या क्या वेरिएबल. एक वेरिएबल है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस का, एक वेरिएबल है इमेज डिस्टेंस का, और एक वेरिएबल है किसका. फोकल लेंथ. फोकल लेंथ. कौन सा टाइप का मिरर है इसका. तो अगर कॉन्केव मिरर होगा तो फोकल लेंथ क्या होगी. फर्स्ट करेक्ट आंसर बाय पुनीत, देन निकी. ओह बहुत सारे आंसर आ रहे हैं. देन तनीषा,
Raghav on focus, galat hai. Can I repeat the question? Elena correct, Ryan. Real नहीं पूछा Ryan. पूछा कहाँ बनेगा, image कहाँ बनेगा. Sara correct, Aditya correct, Neil correct, Jasmine correct, Ritwik wrong, between F and P नहीं होगा Ritwik. Vasudha correct. Vasudha has given a proper answer, beyond C, enlarged, real and inverted. Now that's a very, that's a complete answer. Because Vasudha gave the first complete answer. Abir ne bola on principal axis. Abir sab kuch principal axis pe banega. But kahan? So Abir, thoda physics wale answer do. Humanities wale answer do. Mansi Rati correct. Ryan Gandhi infinity pe nahi banega bhai. Snehal Kashyap said F pe banega. F pe nahi banega. Wo bhi small F pe. Beyond C. So, देखो आंसर क्या होगा इसका. तो अगर कॉनकेव मिरर है और हमने ये एफ और सी हुआ, तो अगर हम मैंने बोला कि ऑब्जेक्ट इज बिटवीन सी एंड एफ, तो इमेज बनेगी बियॉन्ड सी एंड विल बी एनलार्ज्ड, रियल एंड इन्वर्टेड. ये याद होना चाहिए. तो जिन लोगों ने रे डायग्राम कल बनाया होगा उनको अच्छे से याद होगा. बहुत ही सिंपल है कि इन्फिनिटी पे रहता है, इन्फिनिटी पे रहता है तो मैंने कल सिमुलेशन कराया था ना. तो इन्फिनिटी पे अगर रहता है तो ये फोकस पे बनेगा. उसके बाद बियॉन्ड सी रहता है तो सी और एफ के बीच में बनेगा, छोटा बनेगा. सी पे होगा तो सी पे ही बनेगा, सेम साइज का बनेगा. सी और एफ के बीच में होगा तो बियॉन्ड सी बनेगा, बड़ा बनेगा. एफ पे होगा तो सबसे बड़ा बनेगा, है ना, हाईली एनलार्ज्ड. एफ पे होगा तो हाईली एनलार्ज्ड बनेगा और इनफाइनाइट डिस्टेंस पे बनेगा. उसके बाद एफ और पी के बीच में होगा तो वर्चुअल बनेगा, इधर आ जाएगा. और इरेक्ट होगा, वर्चुअल होगा और एनलार्ज्ड होगा, है ना. सो दैट्स इट. चलो वापस पूछता हूं मैं. इफ द इमेज इज ऑफ सेम साइज एज ऑब्जेक्ट, वेयर इज द ऑब्जेक्ट इमेज विच मिरर इज रियल इन्वर्टेड, क्या है, सब बताओ. कैन यू रिपीट. इफ द ऑब्जेक्ट इज द सेम साइज एज इमेज और द इमेज इज ऑफ सेम साइज एज ऑब्जेक्ट, तो क्या क्या पता है तुमको उसके बारे में. So, correct answer by Ryan, Puneet, Neki, Neil. बाकी तुम लोगों ने कौन सा मिरर है ये नहीं बताया, ये मिरर भी बताना है. तो नील ने मिरर भी बताया. आदित्य मुंद्रा ओके, अबीर, जैस्मिन, जैस्मिन रॉन्ग, इल नॉट बी इरेक्ट, इल बी इन्वर्टेड. रियल एंड इन्वर्टेड, नॉर्मली मिरर्स के केस में हमेशा जब रियल है तो इन्वर्टेड होगा और वर्चुअल है तो रियल होगा, वर्चुअल है तो इरेक्ट होगा. ओके कूल. सो लॉट ऑफ यू हैव गिवन द आंसर करेक्टली. ऑब्जेक्ट अगर सी पे होगा तो इमेज सेम साइज की बनेगी, सी पे ही बनेगी, रियल और इन्वर्टेड होगी. इन्वर्टेड मतलब ऐसा ऊपर होता तो रियल होता, इरेक्ट होता, ये इन्वर्टेड है, ठीक है. और जो मिरर होगा वो कॉनकेव मिरर होगा. कॉन्वेक्स मिरर में कभी भी सेम साइज की बन सकती है क्या? बन सकती है अगर ऑब्जेक्ट पोल पे रखा हो, एकदम मिरर से टच करके रखा हो. अगर तुम अपने रियर व्यू मिरर पे जाओगे और हाथ वहीं पे रख दोगे तो सेम साइज का दिखेगा ना, फिर दूर लेते जाओगे तो ये छोटा हो जाएगा, ठीक है. ओके ओके, नाउ टेल मी, अ मिरर ऑलवेज मेक्स वर्चुअल इमेज, विच मिरर इज दैट गोइंग टू बी. पुनीत, तनीशा, मानसी, इलीना, रायन स्पेलिंग गलत है, अबीर, सारा, राघव, आदित्य, नैत्री, नील, ऋत्विक, आदित्य, दिव्य खंदार. मैं मिरर पूछ रहा हूँ, तू मेरे को ऑब्जेक्ट बिटवीन एफ एंड पी बता रहे हो. नहीं, मैंने पूछा हमेशा वर्चुअल बना रहा है तो कौन सा मिरर होगा. सो तुमने लिखा एफ एंड पी, वो कॉनकेव के केस में होता है वर्चुअल. आई एम आस्किंग इफ अ मिरर इज ऑलवेज मेकिंग वर्चुअल इमेज, विच मिरर विल दैट बी. जैस्मिन करेक्ट, रायन करेक्ट, अनिर्बान कमेंट. यस सर,
हाँ क्यों ये कॉनकेव क्यों लिखा? कॉनकेव हमेशा वर्चुअल होना था सर, टाइपो। हाँ टाइपो क्या? टाइपो एरर। टाइपो एरर मतलब टाइपो समझ में आता है, एक लेटर अलग हो तुम्हारा। कॉन्वेक्स कॉनकेव कैसे बन गया? ठीक है ओके कंप्यूटर फिक्स्ड। नेकी सर नॉर्मल मिरर, दैट्स आल्सो करेक्ट। अब प्लेन मिरर, नॉर्मल मिरर नहीं कह रहा था वो, प्लेन मिरर। सो प्लेन मिरर भी हमेशा वर्चुअल बनाएगा, कॉन्वेक्स मिरर भी हमेशा वर्चुअल बनाएगा। ठीक है तो प्लेन मिरर का भी इमेज हमेशा वर्चुअल होता है। ऑलराइट ओके ऑलराइट, इफ अ कॉनकेव मिरर मेक्स एन इरेक्ट इमेज व्हाट विल बी द पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट? सर कैन यू रिपीट? यार ध्यान से सुनो ना, इफ द कॉनकेव मिरर मेक्स एन इरेक्ट इमेज व्हाट विल बी द पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट? पुनीत करेक्ट। ऑब्जेक्ट का पोजीशन क्या हो गया पूछा अबीर, ऑब्जेक्ट कैसे बिहाइंड द मिरर हो सकता है? मिरर के अंदर तोड़ के डालोगे क्या उसको? वसुधा करेक्ट, सारा करेक्ट, अलीना करेक्ट, ऋत्विक बिहाइंड द मिरर नहीं है भाई। नैत्री इनफाइनाइट, नैत्री कम है। यस सर क्वेश्चन नैत्री। So actually, you asked what would be the like the position of object if the image is erect. हाँ, so अगर infinite. Yes sir. हाँ, तो if the image is erect कब होता है? Image erect कब होता है? जब वो virtual होता है concave के केस में ना? वो अच्छा, I thought you're asking position of object. हाँ, position of object ही पूछ रहा हूँ मैं, but मैं पूछ रहा हूँ कि position of object क्या होगा कि इमेज हमेशा इरेक्ट हो, तो वो कौन से केस में होता है ऐसा? बिटवीन एफ एंड पी। हाँ काम करता हूँ मैं, सिमुलेशन खोल लेता हूँ, तुम लोगों को आसान होगा देखने। आई सेंड द सिमुलेशन राइट टू यू गाइस यस्टरडे, डू यू प्ले विद इट? यस सर। हाँ उसको उसके साथ खेलोगे तो फिर तुमको अच्छा लगेगा, समझ में आएगा क्या होगा। ओके सो अभी मैंने पूछा एट व्हाट पोजीशन, व्हाट विल बी द पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट इफ द इमेज इज ऑलवेज इरेक्ट। सो नैत्री अभी इमेज इरेक्ट है कि इनवर्टेड है? सर इट्स इनवर्टेड। अभी इनवर्टेड या अब Yeah, okay. Now it's erect. Right. So, what is the position of object between F and P? It's between yeah. Okay. Okay. If the in what but what position should the object be at so that the image is the highest largest size? Sir, what? Can you repeat? Object कहाँ पे होना चाहिए in concave mirror for the image to be of the largest size? Wow, a lot of answers. Okay, good. Puneet, Neki, Neil, Jasmine, Abir, Sara, ये सब लोगों ने आंसर दिया करेक्ट। ऑब्जेक्ट शुड बी एट एफ, जब एफ पे होगा तो इमेज सबसे बड़ा होगा बिकॉज इट विल बी ऑफ इनफाइनाइट, इनफाइनाइट पे बनेगा और इनफाइनाइटली लार्ज भी होगा। ठीक है ओके अब बताओ मुझे एट वॉट पोजिशन फॉर कॉनकेव मिरर at what position should the object be kept so that the image is of the same size? Concave mirror okay at C. okay now next question, for convex mirror what position should the object be kept for image to be of the same size? Puneet correct, Tanisha correct, Neki correct, Jasmine galat ho gaya। So, मैंने बताया था ना कि अब देखो ये क्या बन गया, अभी ये कॉन्वेक्स मिरर बन गया राइट क्योंकि ऑब्जेक्ट इधर है। अब इसके सी पे मैंने रख दिया तो भी इमेज तो पीछे छोटी बन रही ना। सो जब देखो मैं पास लाते जा रहा हूँ तो सेम साइज की बनती जा रही राइट। सो अगर मैं उसको पी पे ही रखूंगा तो सेम साइज की बनेगी पी पे।
ओके पोल पे. सो फॉर कॉन्वेक्स मिरर पोल पे रखने से सेम साइज की बनेगी, फॉर कॉनकेव मिरर ये सेंटर ऑफ कर्वेचर सी पे रखने पे सेम साइज की बनेगी. ठीक है ओके डन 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 डन. आई थिंक अब तुम लोगों को आ गया सब कुछ अच्छे से समझ में है ना. तो अब आगे बढ़ते हैं. अब हम इसकी मैथमेटिक्स समझेंगे. चलो सो जैस्मिन टेल मी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस किससे दिखाते हैं हम, कौन से लेटर से? एस. ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट कितना दूर है, कहां से नापते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल ये बताओ. अ पोल. पोल से नापते हैं. और जितना डिस्टेंस है उसको किससे दिखाते हैं, कौन से लेटर से दिखाते हैं? यू. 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 क्या बोला? एस. ओके इमेज डिस्टेंस किससे दिखाते हैं? वी. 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 फोकल लेंथ किससे दिखाते हैं? अब मुझे बताओ कॉनकेव मिरर के लिए, फिर कॉन्वेक्स मिरर के लिए. ठीक है कॉन्वेक्स मिरर, कॉनकेव मिरर के लिए यू पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा? नेगेटिव. नेगेटिव है ना, तो यू जो है वो नेगेटिव होगा. और कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी यू नेगेटिव होगा क्योंकि हमेशा लेफ्ट में रखते हैं उसको, है ना. वी क्या होगा कॉन्केव मिरर के लिए? एक काम करो नेगेटिव. नेगेटिव. अपनी अपनी कॉपी में भरो उसको. ठीक है उसके बाद मैं वापस पूछूंगा तो बताना. सो वी नीड टू मेक दिस टेबल राइट. ओके सो वी जो है इमेज कॉनकेव मिरर के लिए क्या होगा? बोथ इट कैन बी ना. एग्जैक्टली इट कैन बी बोथ. इट कैन बी पॉजिटिव आल्सो और नेगेटिव आल्सो क्योंकि जब बिटवीन सी एंड एफ एंड पी इट इज बिहाइंड ना. तो वी मतलब इमेज डिस्टेंस. तो जब एफ एंड पी होगा तो इमेज डिस्टेंस होगा पॉजिटिव एफ एंड पी के लिए, है ना. जब बिहाइंड द मिरर बनेगा तब, बट अदरवाइज तो नेगेटिव होगा. कॉन्वेक्स के लिए क्या होगा? पॉजिटिव. पॉजिटिव होगा भी, है ना, बिकॉज वो हमेशा मिरर के पीछे ही बनेगा. ओके और एफ कॉनकेव के लिए? नेगेटिव. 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 और कॉन्वेक्स के लिए? पॉजिटिव. पॉजिटिव. करेक्ट. दैट्स इट. नोट कर लो उसको. याद करने के लिए नहीं है बट स्टिल यू शुड अंडरस्टैंड व्हाई इज दिस लाइक दिस. Sir, is there no possible case that in a convex mirror the V can be negative? Convex mirror ऐसा होता है ना, उसकी इमेज तो हमेशा इधर ही बनेगी ना, क्योंकि जो भी लाइट रे जा रही हो. Sir, is it not possible to be negative? हाँ नहीं है ना negative, क्योंकि कभी भी converge नहीं हो सकती इस तरफ, क्योंकि हमेशा divergent है ना, ये diverge हो रही है ऐसे, तो कभी भी इस तरफ नहीं मिलेगी वो, हमेशा उसको लगेगा कि यहाँ कहीं मिलेगी, यहाँ आपको लगेगा वर्चुअली होगा. ठीक है ओके ओके सर. हां सो व्हाट यू हैव रिटन बिलो द पॉजिटिव बिहाइंड राइट बिहाइंड द मिरर. जब ये कॉनकेव में बिहाइंड द मिरर बनेगा तो पॉजिटिव होगा इमेज, और जब सेम साइड एज द मिरर बनेगा तो नेगेटिव होगा. कॉन्वेक्स में तो हमेशा बिहाइंड द मिरर मिलता बनता है, इसलिए पॉजिटिव होगा. Well, when we take the case of object distance, we mean... I can't understand what you're saying. You need to be louder. Bring your mic closer.
So I'm saying that in case of U, we take up as positive and down as negative, right? Or from the pole. So U is not up or down. U is always from pole like this. That's the distance from the pole. Up and down is height of object, height of image. So that's a different parameter. So can't U be positive in case of convex mirror? You were showing in the simulation, right? Nahin, abhi maine kya bola? U is the distance from pole. So hum to hamesha left mein rakhte hai na? Okay, yeah. ठीक है, एक और दो और पैरामीटर्स लिख लेते हैं. ओके, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट मतलब हाइट उसका क्या है फ्रॉम प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, तो उसको हम दिखाते हैं एच ओ से. एंड हाइट ऑफ इमेज, ठीक है, उसको हम दिखाएंगे एच आई से, हाइट ऑफ इमेज. तो इस केस में कॉनकेव मिरर के केस में एच ओ क्या होगा, पॉजिटिव कि नेगेटिव? पॉजिटिव. पॉजिटिव. कॉनकेव में तो रियल और इन्वर्टेड ऐसा बनता है ना, इन्वर्टेड जब इन्वर्टेड बोथ नेगेटिव होगा, नेगेटिव होगा. अब यहाँ पे अगर बनेगा तो पॉजिटिव हो जाएगा हाइट ऑफ इमेज. तो यहाँ पे दोनों हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है और negative. So that's object, not image. Oh, yeah, yeah. Oh, I'm sorry. Right. Very good, yeah. Very good. Good. तो एच ओ हमेशा पॉजिटिव होगा क्योंकि ये तो ऑब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, है ना. और एच आई पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, राइट. ये स्लो क्यों हो गया मेरा? ओ अच्छा, अभी मेरा वीडियो अभी भी चल रहा है. आप सीख लो. और फॉर कॉन्वेक्स मिरर एच ओ विल बी पॉजिटिव क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर के केस में भी हम इसको तो अपराइट ही रखेंगे ना. और ये वाला इमेज भी हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा क्योंकि इरेक्ट रहता है ना. ठीक है. और ये जो हाइट है, इस अगर हाइट ऑफ द इमेज पॉजिटिव है उसको हम क्या बोलेंगे? इरेक्ट. और जब नेगेटिव है तो इन्वर्टेड, है ना. All right. But sir, in a concave mirror, what if we place the object that its HO is negative? हाँ, but वो तो कुछ भी कर सकते हो ना, but convention के हिसाब से. Okay, that is six things that you have to. Yeah, these are all convention. ऐसे तो U को तुम इधर रख सकते हो, S को तुम ऐसे घुमा सकते हो, किसी को भी कर सकते हो. But for convention, so that it's always easy for you to visualize, we'll keep it like this. तो ये भी note कर लो. आ रहा है समझ में? तो ये एच आई जो है इमेज अगर पॉजिटिव होगी, इसका मतलब इरेक्ट होगी. ये उल्टा लिखा, पॉजिटिव होगी तो इरेक्ट होगी, है ना. और नेगेटिव होगी मतलब इन्वर्टेड होगी. ठीक है, डन. अब एक दूसरी चीज है मैग्निफिकेशन की, कि कितना मैग्निफाई हो रहा है. इसका मतलब होता है कि एच आई जो है हाइट ऑफ इमेज, वो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में क्या है. तो अगर एच आई 4 है और एच ओ 2 है तो इसका मतलब दो बार मैग्निफाई हो गया, मतलब दुगना हो गया ना उसका. यू गेटिंग इट? सो दैट्स द फॉर्मूला फॉर मैग्निफिकेशन, वेयर एम इज मैग्निफिकेशन. ठीक है, एच आई बाई एच ओ. तो अब मुझे बताओ, अगर मैग्निफिकेशन नेगेटिव में है तो इसका क्या मतलब हो सकता है? सर, इट्स अ कॉनकेव मिरर. करेक्ट, बट मैग्निफिकेशन नेगेटिव में इसका मतलब एच आई नेगेटिव होगा क्योंकि एच ओ तो हमेशा पॉजिटिव होता है. ठीक है. यस सर. माय इमेज इज इनवर्टेड. क्या? हाँ, इमेज इज इन्वर्टेड. तो अगर मैग्निफिकेशन नेगेटिव है इसका मतलब एच आई नेगेटिव है, इसका मतलब इन्वर्टेड है.
तो इन्वर्टेड सिर्फ कॉनकेव के केस में हो सकती है ना, तो वैसा लिख लो कहीं पे, मैं इसको चलो लिख देता हूँ यहीं पे खुद से, आई विल जस्ट पुट इट हियर माय सेल्फ. सो एम इज मैग्निफिकेशन If M is negative, मतलब H I is negative, मतलब inverted image, मतलब concave mirror, ठीक है ना. If M is positive, मतलब H I is positive, मतलब erect image. अब इन्वर्टेड होगा तो क्या होगा, रियल होगा, और इरेक्ट है मतलब क्या होगा, वर्चुअल होगा. अब ये कौन से केस में पॉसिबल है, ये दोनों केस में पॉसिबल, कॉन्वेक्स में भी पॉसिबल है और कॉनकेव में कब पॉसिबल है ये इरेक्ट इमेज. सर व्हेन द ऑब्जेक्ट इज बिटवीन एफ एंड पी. सॉरी, व्हेन ऑब्जेक्ट इज बिटवीन एफ एंड पी, सही है, अच्छा हो गया, याद हो गया तुम लोग, ये लिख लो इसको. ठीक है, अब मुझे बताओ कि मैग्निफिकेशन माइनस टू है तो इससे क्या समझ में आ रहा है, मैग्निफिकेशन अगर माइनस टू है पहला तो ये समझ में आ गया कि इमेज इज इन्वर्टेड बिकॉज माइनस है, और टू से क्या समझ में आ रहा है कि जो एच आई है वो दो गुना बड़ा है एच ओ से, तो अभी इन्वर्टेड है लेकिन ट्वाइस द साइज है. ठीक है, अगर m is minus 0.5 है मतलब it is inverted. It's only size of the object. So one, it is inverted, and two, it is half the size of the object. ठीक है, so इसका मतलब जब m is equal to plus होगा या m is equals to minus होगा, उसके बाद यहाँ पे x और यहाँ पे x है, इसका मतलब इससे हमको पता चलता है कि ये erect है, इससे हमको पता चलता है कि ये inverted है, और इससे हमको पता चलता है ना, size of image compared to object, है ना, x times. तो अगर 0.5 है मतलब size of the image is 0.5 times size of object. अगर 2 है मतलब 2 times. तो 0.5 है मतलब half हो गया, कम हो गया. तो 1 से छोटा होएगा मतलब कम हो जाएगा. अगर 1 होगा, अगर 1 होगा इसका मतलब क्या होगा, same size. तो अगर m equals to minus one है, तो इसके बाद इससे क्या क्या पता कर सकते हो तुम? It's inverted but of the same size. Okay. तो और क्या पता चल सकता है? It is at C. Real it is concave mirror. तो पहली बात तो कि m negative है, तो concave mirror हुआ, और one है, इसका मतलब same size का मतलब center of curvature पे होगा. तो हमको सब पता चल गया m equals to minus one से. है ना, एच सी, तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा होगा और रियल इन्वर्टेड इमेज बन रहा है, कॉनकेव मिरर है, सब पता चल गया. ठीक है, और m इक्वल्स टू माइनस 0.75 मतलब छोटा होगा और कॉनकेव मिरर होगा, रियल इन्वर्टेड बनेगी इमेज, है ना, आ गया सब कुछ समझ में, नोट कर लो उसको भी. ये सारे नोट जो अभी तुम बना रहे हो उसके बाद फोटो खींच के मुझे भेजोगे, वी विल हैव सम काइंड ऑफ कॉम्पिटिशन लेटर जहाँ पे जिसका नोट सबसे अच्छा होगा उसको कुछ प्राइज देंगे at the end of this month also. ठीक है, we'll see. Done, people? One second. Magnification हो गया. आ गया समझ में magnification? अब हम करेंगे mirror. Second, wish for the last one. ये सिर्फ मिरर के लिए, लेंस के लिए बाद में आएगा,
अभी हम सिर्फ मिरर कर रहे हैं। हो गया? Yes. चल मिरर फॉर्मूला आता है किसी को? सर वन, हाँ वन बाय इक्वल्स टू वन बाय वी प्लस वन बाय यू इक्वल्स टू वन बाय एफ। प्लस होता है कि माइनस होता है? स्मॉल वन बाय वी माइनस वन बाय यू सर। अभी तुमने प्लस बोला माइनस बोला ना, तो दैट्स व्हाई इट्स कंफ्यूजिंग। इट्स माइनस। तो एवरीबॉडी नाउ लुक एट द बुक एंड टेल मी व्हाट इज मिरर फॉर्मूला। वन बाय वी माइनस वन बाय यू इज इक्वल टू वन बाय एफ और वन बाय वी प्लस वन बाय यू इक्वल टू वन बाय एफ। मिरर फॉर्मूला एंड लेंस फॉर्मूला वन बाय वी माइनस वन बाय यू इज इक्वल टू वन बाय एफ। ओके तो ये कंफ्यूजिंग होता है बहुत कि लेंस फॉर्मूला क्या है मिरर फॉर्मूला क्या है। ठीक है तो ध्यान से अब इसमें तुमको पता है v क्या है u क्या है f क्या है, इसको साइन के साथ लेना है। ठीक है तो अगर दिया हुआ है कि ऑब्जेक्ट इज एट अ डिस्टेंस ऑफ 10 सेंटीमीटर फ्रॉम द मिरर तो u क्या होगा? इफ द ऑब्जेक्ट माइनस 10 तो माइनस 10 होगा क्योंकि हम हमेशा लेफ्ट में रखते हैं। और दिया हुआ है द फोकल लेंथ ऑफ कॉनकेव मिरर इज 15 सेंटीमीटर तो f क्या होगा? माइनस 15 क्योंकि कॉनकेव मिरर है इसलिए माइनस होगा। अगर दिया होता द फोकल लेंथ ऑफ कॉन्वेक्स मिरर इज 15 सेंटीमीटर तो f की वैल्यू होती प्लस 15। अब इससे तुम v की वैल्यू निकाल सकते हो। ठीक है डन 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 सर इट इज नॉट पॉसिबल लाइक दे ओनली मेंशन फोकल लेंथ एंड नॉट द टाइप ऑफ मिरर यूज। व्हाट से इट अगेन? What if they mention only the focal length, say 15 centimeters? Then they'll have to give you the sign. Then they'll have to say the focal length of the mirror is minus 15. Okay. Right? Okay. Okay. Or they'll give you some kind of hint saying that a mirror always makes virtual image and its focal length is 15 centimeters. Then it'll be plus or minus? Plus, convex. It'll always be plus because it always makes virtual image, usne bola hai na. So you'll have to connect all the dots. Chalo. Theek hai. So let me start with workbook now. And you guys should do the questions. And today we may do Kahoot at 4:30 then. Agar tum logon ne acche se kar liya mera. Theek hai. So let me open the workbook. तक फॉर्मूले सारे रिवाइज कर लो, देख लो एम क्या है, मिरर फॉर्मूला क्या है, सब कुछ कर लो फटाफट।
एवरीवन रेडी? कॉपी पेन तैयार रखो और चैट पे अपना हाथ रखो और सवाल yes. आएगा फटाक से तुम्हें आंसर देना है और जो सबसे पहले आंसर देगा उसका नाम मैं बताऊं. ठीक है, ये डेफिनेशन वगैरह खुद से पढ़ लेना, मैंने समझा दिया तुम्हें डेफिनेशन, लेकिन याद रखना पड़ेगा बिकॉज आ सकता है एग्जाम में डिफाइंड फोकस ऑफ अ मिरर, डिफाइंड फोकस ऑफ अ लेंस. ठीक है, डिफाइन द गिव थ्री डिफरेंसेस बिटवीन रियल इमेज एंड वर्चुअल इमेज, ये सब आएगा. तो तुम्हारे चैप्टर नोट जो तुमको मिले हुए हैं उसमें होंगे ये सब, उससे पढ़ लेना. ठीक है, चलो रेडी, एवरीवन रेडी? आई एम गोइंग टू शो यू द क्वेश्चन, डू दैट पर्टिकुलर क्वेश्चन. अच्छा, एक और फॉर्मूला है मैग्निफिकेशन का, अपनी बुक में देखो क्या है. एम इक्वल्स टू माइनस वी अपॉन यू, राइट? ठीक है, देख लो सब लोग अपनी बुक में देख लो. तो मैग्निफिकेशन का एक और फॉर्मूला, व्हाट इज दैट फॉर्मूला? वन इज मैग्निफिकेशन इक्वल्स टू एच आई अपॉन एच ओ एंड द अदर फॉर्मूला इज माइनस वी अपॉन यू. अदर फॉर्मूला इज माइनस वी बाय यू. ठीक है, V वापस से साइन के साथ ही लिखोगे, U भी साइन के साथ लिखोगे. ठीक है, तो उससे तुमको मैग्निफिकेशन मिल जाएगा. चलो, तो ये सब फॉर्मूले नोट कर लो, तीन फॉर्मूले तुम्हारे पास, तीन फॉर्मूले तुम्हारे पास. जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी, मैं सेकेंड. ओके, 16 का फॉर्मूले, मेरा फॉर्मूला है 1 बाय वी और आर इज इक्वल टू 2 है. हाँ, पहले तो आर इज इक्वल 2 है फॉर एफ इक्वल टू आर बाय 2, फिर मेरा फॉर्मूला क्या है, से इट विद मी, 1 बाय वी प्लस 1 बाय वी प्लस 1 बाय यू, 1 बाय वी प्लस 1 बाय यू इक्वल टू वी प्लस 1 बाय यू इक्वल टू 1 बाय यू इक्वल टू माइनस वी बाय यू. मैग्निफिकेशन इज एच आई बाई एच ओ इक्वल टू माइनस वी बाई यू. ठीक है, अब ये फॉर्मूला यूज करते हुए हम बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे. सो यू गाइस डू दैट. सो एक्चुअली आई गॉट डिस्कनेक्टेड, सो व्हिच आर फॉर्मूला यू आर डिस्कसिंग? पहला फॉर्मूला एफ इक्वल टू आर बाई टू और आर इज इक्वल टू 2 है. सेकेंड इज मिरर फॉर्मूला 1 बाई वी प्लस 1 बाई यू इक्वल टू 1 बाई एफ. देन मैग्निफिकेशन, मैग्निफिकेशन इज इक्वल टू एच आई बाई एच ओ is equals to minus v by u. Okay? So the first one is for focal length, right? F. Now it's F. F is focal length. Focal length mirror formula se bhi nikal sakta, usse bhi nikal sakta. Ab jaise ye radius of curvature of a spherical mirror is 20 cm. What will be the focal length? Quickly bata do. 10. Haan, matlab chat pe bata do. Okay, 10 hoga. Because radius is 20, so focal length will be half of that. ठीक है, ओके. फाइंड द फोकल लेंथ ऑफ कॉन्वेक्स मिरर हूज रेडियस ऑफ कर्वेचर इज 32. चलो, पहला आंसर बाय सर, इन द प्रीवियस वन इट शुड बी माइनस 10 ना, और नहीं बाय? ओके सर, जरूरी नहीं है ना, प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है. ठीक है, ठीक है, चलो. तो यहाँ पे हो गया 16 16 16, सबने आंसर दिया. यूनिट के साथ लिखना चाहिए 16 सेंटीमीटर. पहला आंसर बाय अबीर, देन ऋत्विक, देन जैस्मिन, सो टॉप थ्री पीपल. ऑलराइट, फिर अनिर्बान, नेकी, राघव, तनीषा. ऑलराइट, कूल, गुड, बी रेडी. चलो ये सवाल करो. द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस ऑफ 10 सेंटीमीटर फ्रॉम अ कॉन्वेक्स मिरर ऑफ फोकल लेंथ 15. फाइंड द पोजिशन ऑफ द इमेज एंड द नेचर ऑफ इमेज. चलो बना. हमेशा सबसे पहले गिवन लिख लिया करो.
ओके आंसर दिया लोगों ने. नहीं नहीं कहाँ पे बनेगा वो भी बताओ ना, वी क्या होगा सब बताओ, ये करके बताओ मैं कैसे करते हैं इसको. ये देखो ऑब्जेक्ट इज प्लेस एट अ डिस्टेंस ऑफ 10, तो सबसे पहले गिवन लिखो. अपना वीडियो ऑफ कर देता हूँ बिकॉज़ द फर्स्ट थिंग दैट यू राइट इज गिवन. तो क्या क्या गिवन है? ऑब्जेक्ट इज प्लेस एट अ डिस्टेंस ऑफ 10 सेंटीमीटर, मतलब यू कितना हो गया एवरीबॉडी? Minus 10 centimeter. Very good. अभी from a convex mirror of focal length 15. तो convex mirror का focal length 15 है, मतलब plus होगा कि minus होगा? Plus. Plus. Plus 15 centimeter. ठीक है. Find the position of the image. तो v निकालना है. तो अब क्या formula लगाएंगे? 1 by v plus 1 by u equals to 1 by f. तो 1 by v is equals to 1 by f minus 1 by u. इसका मतलब 1 by 15 माइनस 1 बाई यू कितना है? माइनस 10 है ना, तो इज इक्वल्स टू 1 बाई 15, ये माइनस है ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा 1 बाई 10 है ना. तो अब इसका नीचे क्या होएगा? 32 प्लस 3 राइट, सो इज इक्वल्स टू 5 बाई 30, दिस इज 1 बाई वी. सो 1 बाई वी इज इक्वल्स टू 5 बाई 30, तो वी कितना होगा? 30 by 5, 6 centimeter. और प्लस 20 प्लस 6 सेंटीमीटर, मतलब कहाँ बन रही होगी इमेज? कॉन्वेक्स मिरर है, राइट साइड, राइट बिहाइंड द मिरर, बिहाइंड द मिरर, बिहाइंड द मिरर. या ये मेरा यही गायब हो गया, जस्ट अ सेकंड, जस्ट अ सेकंड, माय पेन इज. तो ये कॉन्वेक्स मिरर है, इसका मतलब पोल से इधर 6 सेंटीमीटर दूर पे होगा, यहाँ पे इमेज बनेगी. कितनी बड़ी होगी इमेज बता सकते हो क्या? मतलब मैग्निफिकेशन कितना होगा बता सकते हो? तो मैग्निफिकेशन इज माइनस वी बाई यू, तो इज इक्वल टू माइनस, फिर वी कितना आया इसका? 6 बाय यू कितना है? माइनस 10. वेरी गुड, माइनस 10. तो ये कैंसल हो गया, इज इक्वल टू 2 3 बाय 5 है ना, मतलब छोटी बनेगी 3/5 टाइम्स एच ओ. सो एच आई विल बी 3/5 टाइम्स एच ओ. ठीक है, क्लियर? तो इस तरह सॉल्व करते हैं सवाल. सर हाँ बोलो. एंड सर इट विल बी वर्चुअल एंड इरेक्ट. करेक्ट, विल बी वर्चुअल एंड इरेक्ट बिकॉज मैग्निफिकेशन पॉजिटिव आया तो इसका मतलब इरेक्ट होगा. वी पॉजिटिव आया इसका मतलब वर्चुअल होगा, है ना. गुड, हो गया भाई. अब नेक्स्ट क्वेश्चन, लेट्स गो. सो एवरीबॉडी अंडरस्टूड हाउ टू डू दीज क्वेश्चंस? ये बताओ, इमेज फॉर्म्ड बाय अ कॉनकेव मिरर इज ऑब्जर्व टू बी वर्चुअल इरेक्ट लार्जर देन द ऑब्जेक्ट, वेयर शुड द पोजीशन द ऑब्जेक्ट? फटाक से बताओ, 1 2 3 4, क्या आंसर होगा? नहीं, 1 2 3 4 बताना है, ऑप्शन 1 2 3 4. फर्स्ट करेक्ट आंसर बाय अबीर, देन पुनीत, देन तनीषा, ऋत्विक, सब लोग बताओ क्या होगा. करेक्ट वसुधा, इलीना करेक्ट, नैत्री करेक्ट, वेटिंग फॉर एवरीवन, नेकी करेक्ट, नील करेक्ट, मानसी करेक्ट, जास्मिन करेक्ट, सब लोग बताओ. स्नेहल कश्यप, यस सर, क्या आंसर क्या है? नॉट स्टिल डूइंग. हाँ, I haven't found the answer. तो अभी तुम अभी क्लास ज्वाइन कर रहे हो क्या? नहीं, I'm still doing. But इसमें ये तो 10.1.4 है ना? ये तो याद करने वाला सवाल है. अभी इतने बारी कराया था ना मैंने. अच्छा, I thought you was talking about 10. No, I was. I thought you were talking about some other question. Never mind. I'll do 10.1.4. Yeah, I'll do that now.
All right. ठीक है. Next question. Ten point 1.5. ये अभी हमने किया था. सिर्फ थ्री नहीं होगा, प्लेन और कॉन्वेक्स दोनों हो सकते हैं ना, हमेशा इरेक्ट होता है तो. यस सर. In a plane mirror, can you show once like there are two rays falling parallelly, then how will they meet each other? Okay. So suppose this is a plane mirror. Okay, this is normal. अब यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और उसका रे डायग्राम बना के देखते हैं. तो एक रे ऐसे जाएगी, ये कहाँ जाएगी, रिफ्लेक्ट होके वापस आ जाएगी. या ये अगर ऐसे गई तो कहाँ जाएगी, रिफ्लेक्ट होके ऐसे जाएगी. ठीक है. और ये ऐसे गई अगर तो रिफ्लेक्ट होके ऐसे जाएगी, राइट. अब इसका रिफ्लेक्शन बनाते हैं, तो इसका रिफ्लेक्शन ऐसा होगा, इसका रिफ्लेक्शन होगा ऐसा, इसका रिफ्लेक्शन होगा ऐसा, राइट. तो यहां पे जो हमारी आंख है उसको क्या लगेगा, ये सब कहीं यहां से आ रही है तो उसकी इमेज यहां पे बनेगी. गॉट इट? यस सर. ओके. हालांकि अगर इसको सही से बनाओगे तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम आएगा, तो जितना डिस्टेंस यहां पे है उतना ही डिस्टेंस यहां पे आएगा. ठीक है, उतना ही दूर बनता है, जितना ऑब्जेक्ट रखा हुआ है मिरर से दूर उतना ही इमेज भी आएगा मिरर से दूर. हाँ भाई, किसको डाउट है? Why does the first ray rebound? Yeah. नहीं, so this is a mirror, तो ये ray गई इधर, इसका angle of incidence zero है, तो rebound में भी angle of reflection zero होगा. ठीक है? Okay. चलो. अच्छा एक बात बताओ, चलो एक सवाल पूछता हूँ मैं तुमसे. ये एक mirror है, plane mirror. ठीक है? और तुम यहां पे खड़े हो और तुम 5 मीटर्स पे खड़े हो, तो तुम्हारी इमेज तुमसे कितनी दूर होगी? 5 मीटर्स? नो, थोड़ा ध्यान. 10 मीटर्स. 10 मीटर्स. 10 मीटर मीटर दूर होगी, क्योंकि जो इमेज बनेगी वो भी 5 मीटर्स. सो जो तुमसे डिस्टेंस है वो तो 10 मीटर होगा ना. यस. ठीक है. ओके. अब एक और सवाल, ये एक मिरर है और तुम यहां पे खड़े हो 5 मीटर्स पे, और तुम एक बाइक पे हो और वो बाइक जा रही है 30 किलोमीटर पर आवर पे, तो जो इमेज है वो कितने स्पीड से मूव कर रही होगी एज कंपेयर टू द मिरर? सर 6. नहीं, ये 30 किलोमीटर पर आवर से जा रही है, तो ये भी 30 किलोमीटर पर आवर से इस तरफ 30 किलोमीटर पर आवर. और ये एक दोनों के एक दूसरे के कंपैरिजन में इट विल गो एट 60 कंपैरिजन में, बट वो तुम्हारे कोर्स में नहीं है, वो अगर एनटीएससी कर रहे होगे तो फिर वो सवाल आएगा. ठीक है, चलो डन. ये कहां चला गया? यू गाइस अंडरस्टूड राइट? आर आई? यस सर. यस सर. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस क्वेश्चन 10.1.11. डू दिस.
हो गया, तीन लोगों ने दिया अभी तक आंसर, जल्दी करो भाई. A 10 millimeter long all pin is placed vertically in front of a concave mirror. A 5 millimeter long image of all pin is formed at 30 centimeter in front of the mirror. पहले तो draw करो, सबसे पहले इसको draw करो. उसके बाद क्या क्या given है वो लिखो. उसके बाद जो पूछा है वो निकाल लो. धीरे धीरे करो, आराम से. कम. किस किस से नहीं बन रहा है? हाँ जुड़ो तो मैं हेल्प करूंगा. किस किस से नहीं बन रहा है हाथ उठाओ तो मैं हेल्प करूंगा. ओके ऋत्विक विशाल कम इन, मैं हेल्प करता हूं. ओके तो इसको ड्रॉ किया गया तुमने पहले. कौन सा मिरर है? कॉनकेव. तो ये सही है, ऐसा होगा. यस सर. ओके, इसका प्रिंसिपल एक्सिस भी बना देते हैं, खत्म कर देते हैं. अब लिखा है 10 मिलीमीटर लॉन्ग ऑल पेन इज प्लेस वर्टिकली इन फ्रंट ऑफ अ कॉनकेव मिरर एट अ 5 मिलीमीटर लॉन्ग इमेज ऑफ द ऑल पेन इज फॉर्म्ड एट 30 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ द मिरर. यहां पे द फोकल लेंथ ऑफ दिस मिरर इज, तो कहां पे बन रहा है? वी कितना हुआ? इन फ्रंट ऑफ द मिरर बोला 30, तो प्लस 30 होगा कि माइनस 30? माइनस 30. अरे माइनस 30 ये दिया हुआ है ना. फोकल लेंथ पूछा है, एफ कितना होगा पूछा है, और हमको दिया ये 10 मिलीमीटर लॉन्ग ऑल पेन, मतलब क्या दिया हुआ है? एच ओ. वेरी गुड. एच ओ इज इक्वल टू 10 मिलीमीटर. और क्या दिया हुआ है? एच आई. कितना? 5 मिलीमीटर. आई श्योर 5 होगा? क्योंकि ये इस तरफ इमेज बन रही है, कॉनकेव मिरर के इस तरफ बन रही, लेफ्ट तरफ, तो इस तरफ तो कभी माइनस माइनस वुड इन्वर्टेड है ना, तो माइनस माइनस 5 मिलीमीटर हुआ, राइट? तो अब हमको yes. क्या मिल सकता है? एच आई एच ओ दिया हुआ तो क्या मिल जाएगा? मैग्निफिकेशन. मैग्निफिकेशन क्या होता है? एच आई अपॉन एच ओ इज इक्वल्स टू माइनस 5 अपॉन 10 इक्वल्स टू माइनस 1/2 इज इक्वल्स टू माइनस वी बाई यू. या है ना, सो वी हैव यू, सो from that we can find v. So minus of minus 30 upon u. Yes. है ना? तो ये minus minus कट गया. तो u कितना हो गया? 60. Minus 60 हो गया u. Yes. और v दिया हुआ है. F निकालना है. तो 1 by v plus 1 by u is equal to 1 by f. तो 1 by v कितना हो गया? 1 okay. by minus 30 plus 1 by minus 60. इक्वल्स टू 1 बाय एफ. तो कितना हो गया ये? इसको ले लेते हैं माइनस 60 है ना, और ऊपर ये हो जाएगा 2 प्लस 1 इज इक्वल टू 1 बाय एफ. तो 3 अपॉन माइनस 60 इज इक्वल टू 1 बाय एफ, ये हो गया 20 माइनस है ना, तो एफ इज इक्वल टू माइनस 20 सेंटीमीटर. ठीक है, एवरीवन गॉट इट? यस सर. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पीपल, तो ये तुम्हारी वर्कबुक में इसको 1 star ऐसे मार्क कर लो यहाँ पे, ताकि तुम बाद में इसको रिवाइज कर सको. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पक्का तुम्हारे एग्जाम में आएगा, क्योंकि इसमें सारे फॉर्मूले यूज हो गए है ना. किसी को ये समझ में नहीं आया तो बताओ. भाविका जैन, एनी डाउट? भाविका जैन, नो डाउट. ओके ठीक है, तो क्लियर कर दूं सॉल्यूशन. खुद से करके देखो अब ये सवाल, जिन लोग से पहले नहीं बना वो खुद से करके देखो ये सवाल. ठीक है, बाद में कर लेना ये, इसको मार्क कर लो अभी, बाद में इसको कर लेना. चलो नेक्स्ट. अ फुल लेंथ इमेज ऑफ अ डिस्टेंट टॉल बिल्डिंग कैन डेफिनेटली बी सीन बाय यूजिंग.
Sir, both concave as well as square mirror. Okay. ठीक है. अच्छा एक बात बताओ, ये जो मिरर में होता है, हमको फुल लेंथ मिरर देखने के लिए, हमको अपनी फुल लेंथ इमेज देखने के लिए मिरर का हाइट कितना होना चाहिए पता है क्या तुम लोग? ये कोर्स में नहीं है बट फिर भी तुम्हें पता है क्या, जस्ट फॉर योर हाउस, कि अगर तुमको पूरा अपना इमेज देखना है, पूरा इमेज, तो तुम्हारी हाइट का आधा हाइट होना चाहिए. तो अगर मेरी हाइट 6 फीट है तो मुझे 3 फीट का मिरर चाहिए जो एकदम मैं सेंटर पे लगाऊंगा तो मुझे पूरी इमेज दिख जाएगी. ठीक है, हाउ कम सर? वो रे डायग्राम से बनाओगे तो तुमको समझ में आ जाएगा. ओके सो वी कन्वर्ज बिहाइंड. ओके हिंट देता हूँ, ये देखो. तो अगर सपोज ये आदमी खड़ा है, ठीक है, दिस इज आदमी का लेंथ, एक्चुअली नहीं, ये मिरर है, ये मिरर का लेंथ, उसका डबल आदमी हो सकता है और फिर भी उसको पूरा दिखेगा. ये डबल तो नहीं हुआ ना, थोड़ा ज्यादा हो गया. एक काम करता हूँ मैं, ये आदमी है, ठीक है, अब इसको एक पूरा फुल लेंथ मिरर हमने पकड़ा हुआ, बहुत लंबा सा एक मिरर ले लेते हैं, फिर हमको काट देंगे जहां जहां पे रेज नहीं आ रही. सपोज ये उसकी आईज है, ये तो इसको आईज को ऊपर वाला पार्ट देखने के लिए उसको कौन सा रे लगेगा? ये वाली रे जाएगी ऐसे इसकी आंख तक, है ना, ये वाली रे. तो ये मिरर का यहां तक यूज हुआ. उसके पैर को देखने के लिए ये वाली रे जाएगी यहां तक, गॉट इट? तो अब इसकी आंख में ये वाला लेग का भी पूरा पार्ट आ रहा है और हेड का भी पूरा पार्ट आ रहा है और मिरर इतना यूज हो रहा है. यू गेट इट? सो जो मिरर का जो लेंथ है दैट शुड बी हाइट अपॉन 2 इफ दिस इज हाइट टू सी फुल लेंथ. गॉट इट पीपल? यस. चलो आगे बढ़ते हैं. So, can you please explain the last part of that? I got disconnected. अरे यार तुम, यार तुम disconnect होते रहते हो, फिर तुम repeat करने कहते हो. ये देखो, ये जग है, इसके सामने एक मिरर है बहुत बड़ा सा और ये यहां से देख सकता है. तो इसकी एक रे ऐसे आएगी तो मिरर यहीं तक यूज हुआ और इसकी नीचे वाली रे ऐसे आंख तक आएगी. उसको देख, नीचे देखने के लिए यहीं तक का मिरर यूज करना पड़ रहा है ना उसको आधा, इतना सही. गेट इट? ओके. लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन होल्ड गुड फॉर व्हिच मिरर? सर ऑल मिरर. करेक्ट, ऑल मिरर. हर मिरर में लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, मिरर हो कुछ भी हो, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा यूनिवर्सली ट्रू है. ठीक है. Which of the ray diagrams is correct for the ray of light incident on a concave mirror is shown in the figure? ये ऐसे जा रही है तो इसका क्या होगा? B. In which of the following, the image of the object placed at infinity will be highly diminished and point sized? Second. Sir, concave. Convex. Sorry, concave. Fourth. Sir, concave mirror. Concave mirror. At infinity. At focus. Concave mirror. Convex me? Sir, image will be placed. यार कौन बोल रहा है, उसकी आवाज बिल्कुल समझ में नहीं आ रही है और माइक इज गॉन. ठीक है, बट एनीवे, कॉन्वेक्स में क्या होगा? कॉन्वेक्स में भी तो होगा. Yes, sir. Concave and convex, दोनों sir, could be fourth.
हाँ तो इट कुड बी फोर बिकॉज कॉनकेव और कॉन्वेक्स दोनों में होगा. अभी लेंथ लेंथ तो तुमने पढ़ा नहीं है, पढ़ोगे. तो कॉनकेव और कॉन्वेक्स दोनों में अगर इंफिनिटी है तो पैरेलल पैरेलल रेज आएंगी ऐसे. तो या तो असली में कन्वर्ज हो जाएगी ऐसे या इट अपीयर टू कन्वर्ज एट फोकस इन केस ऑफ कॉन्वेक्स. हाँ बोलो. Somebody is saying something. बोलो ना भाई. Sir, in case of convex, where will the object be placed? Infinity पे अगर object है convex के case में भी, तो image तो उसके focus पे ही बनेगी आगे. Diminished. Okay. है ना? चलो 10.1.24 करो. थोड़ा लंबा सवाल दिख रहा है. 10.2.14. Yeah, answer. Abir has given an answer. Abir, क्या तुम solution से देख देख के दे रहे हो क्या? ये खुद से solve कर रहे हो? No sir, I'm solving. Sir, I tried all these questions yesterday after the class. Oh, that's good. But कल तक तो मैंने पढ़ाया नहीं था. Mirror formula. फिर? Sir, workbook and school. Work the chapter notes. बट स्टिल ध्यान से हाँ खुद से ही करना बिकॉज एग्जाम में कोई बताने वाला नहीं होगा. तो अभी जो गलतियां करनी अभी कर लो, बाद में मत करना. चलो. सो हियर इज द ट्रिक. ऑलवेज ड्रॉ फर्स्ट देन राइट गिवन एंड देन पुट द फॉर्मूला. ड्रॉ गिवन फॉर्मूला यही सीक्वेंस. डू वी ऑलवेज हैव टू ड्रॉ इन ईच क्वेश्चन? या मतलब फॉर योर अंडरस्टैंडिंग आवर मार्क्स विल बी कट. फिजिक्स में हमेशा ड्रॉ करना चाहिए, तभी सिचुएशन समझ में आता है कि क्या हो रहा है. Done, sir. किस किस का नहीं आया अभी आंसर? मैं 30 सेकंड दे रहा हूँ. Sir, I first said 2 centimeter, but then I changed my answer. अच्छा, इसका आंसर नहीं आएगा, then I'll pick them and I'll do it with them. तो कुछ लोगों का साइन गलत आ रहा है, किसी का प्लस आ रहा है, किसी का माइनस आ रहा है. ध्यान से देख लो. ओके जैस्मिन कम. सो जस्ट अ सेकंड, आई एम स्टिल डूइंग. ओके अमेय सुन खासकर.
Amaya Sonkaskar. चलो स्नेहल कश्यप आओ. अमिया सोन खासर का क्या सीन है भाई, वो तो रहता नहीं है क्लास में. स्नेहल कम इन. यस सर. कैसे सॉल्व करेंगे इसको पहले, क्या ड्रॉ करूं मैं, कौन सा मिरर है ये? हाँ अनम्यूट करो ना अपने आप को भाई. So I didn't draw, I just took use the formulas which I actually used from the backside which I've written. Haan, but those. Focal length kya liya iska? Focal length nahin. Acha, directly kya? Okay, kya tha? 2 cm high object. Matlab kya diya hua hai? HO? I did H1. Plus 2 cm ki minus 2 cm? Plus 2 centimeter I did. I did plus 2 centimeter. The distance of the object from the mirror is 30. Matlab U diya hai ki V diya hai? U distance. U plus 30 hai na? U plus 30. No. U is minus 30 I did. U is always negative. So minus 30. I did minus 30. And the image is formed 60 centimeter from the mirror on the same side of the mirror as the object. तो v कितना हुआ? I did minus 60 for v. Why minus 60? क्योंकि इसमें बोला है follows the one other table. Same side as the mirror object है ना? तो same side में ही बन रहा है, इसका मतलब ये भी minus होगा, minus 60 centimeter, ठीक है? हाँ. फिर बोल रहा height of the image बताओ. हाँ, I height नहीं मिला है, height ढूंढना है. आईडी तो पूछा और क्या पूछा. तो अभी बताओ एच आई एच ओ दिया और वी यू दिया हुआ, तो उसमें क्या फॉर्मूला तुमको क्लिक कर रहा है लगाने के लिए? मैग्निफिकेशन फॉर्मूला. हाँ मैग्निफिकेशन. सो एम इज इक्वल टू एच आई अपॉन एच ओ इज इक्वल टू माइनस वी बाई यू, है ना? तो ये इस पार्ट को हम पिक करेंगे. तो एच आई नहीं पता, अपॉन एच ओ 2 सेंटीमीटर है ना, तो 2 is equals to minus, फिर v कितना है? Minus 60 by u. Minus 60 by minus 30. ये हो गया 2, है ना? तो hi is equals to minus 4. हाँ, minus 4. ये minus? हाँ, minus 2. तो minus 4 centimeters. का मतलब inverted होगा, which is correct. Inverted ही होना चाहिए, क्योंकि same side पे बन रहा. तो जितने लोगों ने plus 4 centimeters भेजा, वो सब गलत है. Minus. Yes, I gave plus 4 and then I read the question again. I got it. Now the प्रॉब्लम है कि तुमने शायद ये माइनस 60 यहाँ पे नहीं लिखा होगा, इसको 60 लिख दिया होगा. या यस सर आई डिड दैट. या वो साइन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अगर तुम एग्जाम में प्लस 4 लिख के आओगे तो पूरा गलत हो जाएगा, ठीक है? सो साइन फॉरगॉट द माइनस साइन. आई फॉरगॉट द माइनस साइन. ओके जैस्मिन, तुम्हारा प्लस क्यों आया? सो आई डिडंट टेक द दिस थिंग एज माइनस 60. So yeah, so it's important that you inspect everything very clear, correctly, and then put the correct sign here. ठीक है? चलो next question. Sir, will we do count? थोड़े practice और कर लेते हैं फिर count कर लेंगे. Okay sir. देखते हैं अभी, ठीक है? Concave mirror forms a real image of the same size as that of the object. Where is the object placed? So screen is like you're sharing that same question till now. Oh. Beta. See wala sab. Yes. A concave mirror forms a real image of the same size as that of the object. Where is the object placed? Very nice. At C, center of curvature. Correct. चलो. अब ये कहाँ जाएगा? इसका reflection कहाँ जाएगा? इधर? Sir, focus. Focus. Sir, focus. इधर जाएगा? Focus. Sir, it will reflect the other side, but the virtual. Focus से connected line खींच के इधर जाएगा. Focus की तरह bend तो नहीं हो सकता ना?
Okay. Do this question using formula. 10.1.31 using formula. Sir, in this case, we will take f as minus 10, right? Huh? Sir, f, we will take it as minus 10, right? Phir se bolo, kya? Sir, focal length will be minus 10. Right? Ah, focal length will be minus 10 because this is concave mirror. ओके तो कुछ लोगों ने दिया आंसर अलग अलग आया सबका बट कोई बात नहीं डू इट पीपल ऑब्जेक्ट ऑफ हाइट 2 सेंटीमीटर मतलब एच ओ दिया है एच ओ इज इक्वल टू 2 सेंटीमीटर प्लेस एट अ डिस्टेंस ऑफ 15 सेंटीमीटर फ्रॉम कॉनकेव मिरर मतलब यू इज इक्वल टू माइनस 15 सेंटीमीटर कॉनकेव मिरर और फोकल लेंथ 10 कॉनकेव मिरर इसलिए फोकल लेंथ नेगेटिव होगा तो एफ इज इक्वल टू माइनस 10 सेंटीमीटर From, and then find the length of the image. मतलब एच आई बताना है तुम्हें एच आई बताने के लिए तुमको एम की वैल्यू जाननी पड़ेगी एम की वैल्यू के लिए तुमको वी जानना पड़ेगा वी के लिए तुम मिरर फॉर्मूला लगाओ तो लगा दो सर फोकल लेंथ विल बी आल्सो इन माइनस ना फोकल लेंथ विल बी माइनस Yes. Yeah. Yeah. Bolo na. Done. Sir, the answer. Done. Done, sir. So the object of height 2 centimeter. तो सबसे पहले ये हुआ. हमेशा given लिखा करो क्योंकि given की time पे sign आएगा. फिर उसको उठा के वही sign लगा के लिख देना. नहीं तो हमेशा गलत होने के chances हैं.
So हम पहले given लिखेंगे, given. HO is 2 centimeter, is placed at a distance of 15 centimeter from the concave mirror of focal length blah. So focal length है minus 10 centimeter, क्योंकि concave mirror है, ठीक है? 15 और U, U is कितना है minus 15, है ना? Minus 15. तो आप पूछ रहा है कि HI क्या होगा? उसके लिए सबसे पहले हमको V निकालना पड़ेगा. तो 1 by V plus 1 by U equals to 1 by F. ये हमें पता है mirror formula से. So 1 by V equals to 1 by F minus 1 by U. It equals to minus 10 minus 1 by U. तो minus 15. है ना? तो equals to 1 by minus 10 और minus 15 का क्या ले लें? Minus 30 ले लेते हैं ना? Yes sir. तो minus 30 लिया तो यहाँ पे हो जाएगा 3 plus प्लस नहीं होगा, माइनस होगा और टू, हाँ थ्री माइनस टू, तो इक्वल टू वन बाय माइनस थर्टी, दैट इज वी. सो वी इज इक्वल टू माइनस 30 सेंटीमीटर, ये हमको उसकी पोजीशन आ गई. अब एच आई बाय एच ओ इक्वल टू माइनस वी बाय यू. एच आई इज इक्वल टू माइनस ऑफ माइनस 30 अपॉन यू, यू कितना है माइनस 15 इंटू एच ओ, एच ओ इज टू, तो ये हो गया 2, एच आई इज माइनस 4 सेंटीमीटर, इन्वर्टेड होगा, डन. माइनस 4 इज द आंसर. कुछ लोग का माइनस 2 आ रहा, माइनस 20 आ रहा, राघव कैसे? तो साइन कन्वेंशन मैंने नहीं सर, व्हाट आई डिड वाज आई डिड एफ इक्वल्स टू माइनस वी अपॉन यू, आई फॉरगॉट इट्स मैग्निफिकेशन एंड नॉट. अच्छा आदित्य राणे, तुम्हारा माइनस 1. जितने लोग का गलत आया, ट्राई टू डू दिस अगेन एंड सी वेयर यू मेकिंग अ मिस्टेक. हो गया स्नेहल कश्यप, कहाँ है आंसर? नो सर, सर तो आम सर टाइम. हाँ डू इट, अभी सामने ही तो किया है मैंने, अब तो कर लो भाई जल्दी जल्दी. आम डूइंग द सेम थिंग व्हाट यू सेड. बाबिका जैन, जितने लोगों ने पहले आंसर नहीं दिया था, लेट मी नो इफ यू अंडरस्टूड दिस. Okay. Okay. Let me know on chat if you have understood. All right. अभी जितने लोग मेरे से interact नहीं कर रहे हैं, I'll call for a counseling with the parents. So ये क्या हो गया? Let me see who all are in communicado. Amey Sonkaskar, haven't heard from you at all. Bhavika, you don't speak. Why? Sir, in the last part, where is it in HI equal minus 30 minus minus 30 by minus 15 into 2? So the outside minus you have formed taken over to the 2 minus 2, 2, right? Yes. All right. रिशिता केडिया, आया समझ में? तनिषा दास, गॉट इट? ओके. अमेय सोनखासकर, आर यू देयर? नॉट देयर?
नो रिस्पॉन्स फ्रॉम अमेसुन खासकर. सो बाकी सारे लोग तो इंटरेक्ट कर रहे हैं, अमेसुन खासकर का पूछना पड़ेगा. डन पीपल आगे. चलो लास्ट क्वेश्चन. ये वाला क्वेश्चन बड़ा अच्छा क्वेश्चन है शायद. चलो उसको करके बताओ मुझे. The image of an object placed 16 centimeter from the concave mirror is formed at the distance of 24 centimeter from the mirror. Calculate the possible focal length of the concave mirror from this information. Chalo bhai. So the 32nd question. Say it again. We have to do the 32nd question. 32nd question. Okay. Done, sir. Okay. तो द इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट तो काफी लोगों ने कुछ कुछ भेजा है बट एक ही भेज रहे हो क्या तुम लोग? एक ही पॉसिबल है और पॉसिबल नहीं है? तो देखो द इमेज, इसको मैं नोटेट करता हूँ. द इमेज ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज प्लेस एट 16 सेंटीमीटर मतलब v इज इक्वल टू प्लस 16 भी हो सकता है और v इक्वल टू माइनस 16 भी हो सकता है ना, कुछ भी हो सकता है. क्या बोलते सर? आई थिंक यू मीन 24 ना. I think object place. Right. The image of an object placed 16 centimeter from a concave. So u has 16. So u is minus 16 centimeter. Correct. So erase कैसे करूँ? पूरा clear कर देता हूँ. Okay. So u is equals to minus 16 centimeter, and v is equals to plus 24 भी हो सकता है, और v equals to minus 24 भी हो सकता है, क्योंकि इसने ये नहीं बताया कहाँ पे, है ना? तो इसके कारण एक f निकलेगा, इसके कारण एक f निकलेगा. क्या आंसर आएगा बताओ? 9.6. अच्छा, और इस वाले केस में क्या आंसर आएगा फॉर्मूला लगा के? और इस वाले केस में क्या आंसर आएगा बताओ? टेल मी. With v is positive, वो कह रहा है कि 9.6 आएगा. ओके, अलग अलग आ रहे लोगों को. नेगेटिव. सर, when v is negative, it will be 9.6. अच्छा, तो if v is negative तो कितना आएगा? It minus 9.6 centimeter. It'll be minus 9.6. ओके, और इधर इसमें? इधर से कितना आ रहा है? फॉर्मूला क्या लगा? 1/v + 1/u = 1/f. अब u तो सेम है दोनों केस में, बट v की दो वैल्यूज, इसलिए यहाँ पे एक बार ये वैल्यू से करोगे, एक बार ये वैल्यू से करोगे v, तो f अलग अलग आएगा. ठीक है? I'm using the same formula.
Let's do it. U kitna tha? Minus 16. V was plus 24. Minus 24. Minus 24. So 1 by V plus 1 by U equals to 1 by F. 1 by V plus 1 by U equals to 1 by F. So yahan pe 1 by 24 plus 1 by minus 16 equals to 1 by F. Matlab 1 by 24 minus 1 by 16 equals to F. Hai na, so 24 into 16. 16 minus 24 kitna hota hai? Sir, 3. Huh? Yeah, okay. No, nothing. Theek hai, to F is equals to minus 48 aaya na idhar. ठीक है, और यहाँ पे होगा 1 by minus 24 plus 1 by minus 16 equals 1 by F. ठीक है, तो यहाँ से आ जाएगा, इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई कर देता हूँ. ये हो जाएगा minus 1 by 24 minus 1 by 16 equals 1 by F. ठीक है, तो इसको तुमने अगर ये लिया तो हो जाएगा 24 into 16. ठीक है, तो ये हो जाएगा minus 16 माइनस 24 इज इक्वल टू 1 बाय एफ. तो माइनस 16 माइनस 24 कितना हो गया? 4 6 10 3 4 है ना, 24 इनटू 16. ठीक है, तो 4 10 जा 4 4 जा ओके, 2 5 जा 2 2 जा 5 बाय 48, तो 48 बाय 5 हो जाएगा. एफ इज इक्वल टू माइनस 48 बाय 5 व्हिच इज 5 9 जा 45 3 6 है ना, 9.6 minus 9.6 centimeter. Got it, Neki? Yes, sir. क्या mistake किया था देख लेना, ठीक है? अब इस तुम्हें level 1, level 2 और level 3 में जो जो इसके questions हैं, mirror के questions हैं, वो तुम्हें homework में करना है. अगली class में हम lens चालू करेंगे. Everybody come on video. Everybody come on video. So that I know that you guys are still there. You know, if Neil Prajapati was going to eat banana, just before eating banana, he'll be called Peel Prajapati. Peel Prajapati. Yeah, that's still a bad joke. Koi baat. Aur koi joke batao yaar, tum log energy chahiye, energy. Sir, I got a lame joke. हाँ बोलो. So if Puneet writes in bad handwriting, so his name will be. Oh, if Puneet writes in black letters. No, bad handwriting. If he has a bad handwriting. If Puneet writes in bad handwriting, what will his name be? Yeah. So should I say? Wait. Let's try Puneet Sachdev. Bad handwriting. No idea. Batao. So it's like Puneet. So. Oh, Puneet. It's not a neat handwriting. Oh, okay. Okay. At least somebody's trying. Or koi? Naitri Shah. Pata nahi. Anyway, theek hai, agli baari joke soch ke aana. Now here's the thing. अभी जो भी समझाया है mirror के बारे में सब समझ में आया? सारे formulae समझ में आ गए? Yes, sir. The thing is, yes, sir. Sign convention. It's very important that you use correct sign. Plus, minus. बस इतना ही है. Plus, minus ही है. तो वो गलत use करोगे तो पूरा answer गलत आएगा. So it's very important that you use the sign properly. And the only way to get better at it is to do a lot of questions. So those people who are not in the NTSC group, you should do level 1, 2, 3. Only mirrors. ठीक है, उसके बाद तुम्हारी श्रद्धा है, तुम और ज्यादा करना चाहते हो, फोर करना चाहते हो, बोर्ड क्वेश्चंस करना चाहते हो, तो तुम वर्कबुक से कर सकते हो. जितने लोग एनटीएसी ग्रुप में हैं, दे शुड डू लेवल 1, 2, 3
all the questions related to mirror plus all the NTSC questions related to mirror. So they should do that from the McGraw-Hill book. Okay. And we'll meet in the next class whenever my next class is. And we'll do lens. So if your mirror is good, then the lens will be nipped immediately. और तुम इमेजिन करो तुम्हारा इलेक्ट्रिसिटी खत्म हो गया, लाइट खत्म हो गया. ये दो मेजर चैप्टर्स होते हैं फिजिक्स के ग्रेड 10th में. अब तुम्हारे पास पूरा साल बचता है इसे प्रैक्टिस करने के लिए, टू डू मोर एंड मोर क्वेश्चंस. एंड द सेम सिलेबस विल बी इन ग्रेड 12th. सो इफ यू आर एबल टू डू दिस राइट नाउ प्रॉपरली, और अभी हमने कॉन्सेप्ट भी अच्छा उसका कर लिया है, सो देन यू विल बी एबल टू डू हायर लेवल क्वेश्चंस आल्सो. ठीक है, राइट नाउ इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. कॉन्सेप्ट मैंने अच्छे से समझा दिया. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू डू अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस सो दैट यू कैन सी अ लॉट ऑफ सिनेरियोस इन दीस चैप्टर्स. ठीक है. So have fun, take care, sir. And we'll do Kahoot sometime. Yeah, tell me. Sir, tomorrow we will have polynomials or this slide only? Let me see. Tomorrow who's taking it? Tomorrow is what? Oh. Tumhare school mein kahan tak pahunche abhi? Math mein kya chal raha? Sir, in our school. Yeah, sir, in our school it's polynomials. Just started. Second lecture for polynomials. So we have started. My school started trigonometry and now it's in real numbers. कोई बात नहीं. Physics में क्या चल रहा है तुम्हारे स्कूल में? Electricity का. Sir, light. Electricity. Light. Electricity तो हमने खत्म कर दिया. Light में क्या चल रहा है? Sir, till now in Billabong they have completed the concave mirror ray diagrams. तो तुम तो मचा रहे होगे वहाँ पे, क्योंकि तुमको सब समझ में आ गया होगा यहाँ पे. Yes, sir. और पुदार में क्या चल रहा है लाइट में? Sir, we have finished the till we have finished right now. Same portion. The convention and the formula, the mathematical formula. मतलब लाइट में स्कूल पीछे चल रहा है, तो then we'll do mathematics tomorrow, polynomials. Okay, sir. Okay, sir. ठीक है. चलो. कल पुदार और मलाड दोनों है ना? तो मलाड तुम लोग का मैथ में क्या चल रहा है स्कूल में? लीनियर इक्वेशन. सर लीनियर इक्वेशन से लीनियर रियल नंबर्स. एक मिनट विबग्योर में क्या चल रहा है? लीनियर इक्वेशंस इन टू वेरिएबल्स. दैट इज योर फर्स्ट चैप्टर. नो वी हैव कंप्लीटेड रियल नंबर्स एंड पॉलीनोमियल्स. यू कंप्लीटेड रियल नंबर एंड पॉलीनोमियल्स. तो ये थर्ड चैप्टर चल रहा है. और बिलाबोंग sir polynomials. That is your first chapter. Second chapter. First chapter kya tha? Real numbers. Wo yahan pe ho gaya. Yeah. Okay. Aur Podar mein first chapter kya tha? Sir, first chapter was polynomials. Now we are doing trigonometry. Okay. We'll do polynomial first, then we'll do linear equation, then we'll jump on to trigonometry. Okay. So tomorrow we'll do polynomial. And anyway, you've done in grade 9, so please go ahead. And revise grade 9 ka polynomial and then come. ठीक है, चलो, take care, bye bye. Yes. एक मिनट. Thank you. Polynomial. We did. Yes, sir. Last time we did some polynomial. Yeah. We did a class of polynomials. Yeah, we completed. One, but not completed. Alpha, beta, gamma. Yeah, we did that. Yeah. खत्म तो कर दिया था. Now you have to just practice polynomial. तो वी डिड कि कितना होगा अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू, अल्फा इनटू बीटा की वैल्यू. या वी डिड. नाउ यू नीड टू डू क्वेश्चंस. सो टुमारो वी विल डू सम पार्ट्स ऑफ पॉलीनोमियल एंड सम पार्ट्स ऑफ लीनियर इक्वेशन. ठीक है, एंड देन यू विल कीप डूइंग क्वेश्चंस ऑल द वीकेंड. चलो, टेक केयर, बाय. थैंक यू सर. बाय सर. थैंक यू सर. बाय सर.